my students and my viewers. We are in part 4 of our Indigo chapter, which is from the book Flamingo, prescribed to both CBSC as well as ICSC. If everybody has English, so there's no point of if in CBSC board, whereas in JAC board, only science students have English core as compulsory. Rest arts and commerce, if they want to, they have opted for this. So let us begin with our Indigo chapter from page number 48. Now, in the last class, what we did was we discussed about how Gandhi went to Muzaffarpur, which was on the way to Champaran, and why did he go there? Because he wanted to have an idea कि सारा बात आखिर है क्या. उनको एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन चाहिए था कि ये सारा जो भी चंपारण में जिस भी इशू के बारे में राजकुमार शुक्ला उनको बताए थे, ये सब हो क्या रहा है. सो गांधी ही वेंट टू द प्लेस कॉल्ड मुजफ्फरपुर. नाउ व्हेन ही वेंट देयर ही न्यू, क्योंकि वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रहे हैं, या गवर्नमेंट उस वक्त गवर्नमेंट कौन था, ऑब्वियसली ब्रिटिशर्स गवर्नमेंट थे, तो उसके अगेंस्ट जा रहे हैं. यहाँ पर गांधी क्या करते हैं, वो मुजफ्फरपुर जब पहुंचने वाले होते हैं स्टेशन पे, वो पहले ही इन्फॉर्म कर देते हैं जेबी कृपलानी, मलखानी, जो टीचर्स और प्रोफेसर्स होते हैं गवर्नमेंट स्कूल कॉलेजेस के, कि आप लोग पहुंच जाइएगा, क्योंकि उनको एक सपोर्ट चाहिए था. बिना सपोर्ट का गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाना बहुत मुश्किल है, आज भी है, उस जमाने में भी था. Though today our country is democratic, it's completely independent, but still we cannot go completely against the government. People can tweet and do a lot of stuff, but many have also gone to jail because of that. Similarly, in British rule, during the British rule, what happened, जो भी government के against जाते थे उनको पकड़ के jail में डाल दिया जाता था या execute कर दिया जाता था, वो Britisher जो government जो authority उनके ऊपर था. गांधी यहाँ पर जो भी चंपारण में चल रहा था, मतलब जो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स थे, वो लोग जरूर जो इंडियन पेजेंट्स थे, फार्मर्स थे, उन लोगों को बहुत कुछ नाइंसाफी कर रहे होंगे या कुछ ऐसा हो रहा होगा जो कि गलत था. तो महात्मा गांधी, गांधी विल से हियर, महात्मा वो टाइटल ऐड हुआ है, तो यहाँ पर जो गांधी कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो इस चीज को छानबीन करने जा रहे हैं, विच मीन्स कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रहे हैं. इस वजह से ही हैड टू टेक सपोर्ट ऑफ द लोकल्स देयर, द पब्लिक, सो दैट उनको कोई कोई तकलीफ नहीं आए या उनको कोई कुछ कर नहीं सके. दैट्स वाई उस जमाने में एक ऐसा इंसान को हेल्प करना जो ब्रिटिश के अगेंस्ट जा रहा है या सिर्फ इंडियंस का साथ दे रहा है, ऐसा इंसान को अपने घर में जगह देना बहुत बड़ी बात थी. एंड यहाँ पर जो मलकानी टीचर थे गवर्नमेंट स्कूल के, वो यहाँ पर इनको जगह देते हैं. ओके, पेज नंबर 48. The news of Gandhi's advent of the nature of his mission spread quickly through Muzaffarpur and to Champaran. Sharecroppers from Champaran began arriving on foot and by conveyance to see their champion. Okay, underline that. Muzaffarpur lawyers called on Gandhi to brief him. They frequently represented peasant groups in court. They told them about their cases and reported the size of their fee. So what is happening here? We are reading that the news of Gandhi's advent, those students who have followed 5x5, the initiative which the channel Unconventional Learning took, so that students and other viewers might learn more and more words in English. There I taught the meaning of advent, which means arrival. So यहाँ पर है गांधी, the news of Gandhi's advent, arrival, या जब गांधी पहुंचे वहां, या कोई चीज का जब शुरुआत हुआ, वो जो उनका प्रोसेस था. And of the nature of his mission, जब उनका मिशन के बारे लोग को पता चला कि वो यहाँ पर peasants को उस injustice से छुड़ाने आ रहे हैं and all those things, that spread quickly through Muzaffarpur and to Champaran. दोनों जगह, Muzaffarpur and Champaran, दोनों जगह ये बात फैल गया कि गांधी नाम के एक इंसान है जो आए हैं and he is helping, वो कुछ एक mission के साथ आए हैं. Sharecroppers from Champaran began arriving on foot by conveyance to see their champion. तो सब कोई जो चंपारण से sharecroppers थे, जो वो peasants थे जिनको अपना crops as a rent देना पड़ता था, हम sharecropper का मतलब बता चुके हैं, वो लोग अपने पैर पे चल के या अपने convenience के हिसाब से, अपने conveyance कौन सा transport क्या करना चाहिए, किस हिसाब से आना चाहिए, वो देखते हुए वो लोग आने लगे मुजफ्फरपुर to meet their champion. Why champion? Because Gandhi has
कम हियर विद दैट इमेज कि वो उन लोग को जो भी तकलीफ है उनसे छुटकारा दिला के ले जाएंगे. मुजफ्फरपुर लॉयर्स कॉल्ड ऑन गांधी टू ब्रीफ हिम. सो द लॉयर्स थे मुजफ्फरपुर, ऑब्वियसली लॉयर्स कौन होंगे, इंडियन लॉयर्स होंगे. ब्रिटिश के यहाँ पर लॉयर्स तो नहीं होंगे जो खुद ब्रिटिश के खिलाफ जाएंगे और इंडियंस के साथ देंगे, नो. तो जो वहां लॉयर्स खड़े थे पेजेंट्स के बिहाफ में लड़ने के लिए वो इंडियंस होंगे ऑब्वियसली. देखो वो क्या करते हैं, दे फ्रीक्वेंटली रिप्रेजेंटेड पेजेंट ग्रुप्स इन कोर्ट. तो वो लोग हमेशा आए दिन पेजेंट ग्रुप्स को कोर्ट में रिप्रेजेंट करते थे. दे टोल्ड हिम अबाउट देयर साइज ऑफ देयर केसेस एंड रिपोर्टेड द साइज ऑफ देयर फी. तो वो लोग फ्री का नहीं लड़ते थे, जबकि हम किसी फॉरेन गवर्नमेंट के अंदर हैं, अंडर हैं रूल में, तो हमको अपने फेलो कंट्रीमैन के लिए फ्री में लड़ना चाहिए या फिर उन लोगों का साथ देना चाहिए. बट यहाँ पर जो लॉयर्स थे दो देवर इंडियंस, वो लोग अपने ही फेलो इंडियंस जो पेजेंट्स हैं उनको उनसे पैसा लिया करते थे केस लड़ने के लिए. नाउ यू टेल मी, जिन पेजेंट्स के पास खुद का रेंट देने के लिए पैसा नहीं है, जिन पेजेंट्स के पास खुद का इतना पैसा नहीं है कि वो लोग रेंट दे सके, वो लोग रेंट में अपना क्रॉप्स को देते हैं इसलिए शेयर क्रॉपर्स हैं, वो लोग कैसे लॉयर्स को पैसा दे सकते हैं अपना केस लड़ने के लिए. बट यहाँ पर वो लॉयर्स कुछ नहीं समझते थे, दे वॉन्टेड मनी टू फाइट द केसेस एंड दैट्स व्हाट दे आर सेइंग टू गांधी. नाउ गांधी क्या करते हैं, देखो गांधी चाइडेड द लॉयर्स फॉर कलेक्टिंग बिग फी फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स. चाइडेड स्कोल्डेड, द वर्ड इज हियर, द मीनिंग इज ऑल्सो हियर. चाइडेड मतलब चाइड करना, किसी को स्कोल्ड करना. सो ऑब्वियसली गांधी उन लोगों को डांटते हैं लॉयर्स को, क्यों, क्योंकि तुम अपने ही कंट्रीमैन को कोई फॉरेन गवर्नमेंट से छुड़ाने के लिए उन्हीं लोग से पैसा मांग रहे हो जिनके पास खुद पैसा नहीं है, अपना खाना नहीं खा पा रहे हैं, ठीक से घर नहीं चला पा रहे हैं. सो ही स्कोल्डेड देम. ही सेड आई हैव कम टू द कंक्लूजन दैट वी शुड स्टॉप गोइंग टू लॉ कोर्ट्स. Taking such cases to courts does little good, where the peasants are so crushed and fear-stricken, law courts are useless. The real relief for them is to be free from fear. Very important line, please underline this. Gandhi आप बोल रहे हैं कि पहले तो वो lawyers को डांटते हैं and वो बोलते हैं कि तुम लोग अपने ही फेलो ये से ले रहे हो पैसा और ये कर रहे हो, तो उन लोगों को डांट पड़ता है. एंड देन ही सेज हम इस कंक्लूजन में आए हैं कि हम लोगों को कोर्ट जाना ही बंद कर देना चाहिए, क्योंकि कोई फायदा नहीं है. लॉयर्स यहाँ पैसा ले रहे हैं, पेजेंट्स यहाँ पैसा दे नहीं पा रहे हैं, और एट द एंड ऑफ द डे पेजेंट्स को क्रश्ड फील होता है, लगता है उन लोगों को कोई दबा दिया है, कुचल दिया है. वो लोग फियर स्ट्रिकन होते हैं, मतलब स्ट्रिकन अगेन मारा हुआ, फियर जैसे कोई हमको जो डर है वो मार की गिरा चुका है, दे आर कंप्लीटली क्रश्ड. तो ऐसा सिचुएशन में आने से बेटर है कि हम लोग कोर्ट जाए ही ना, क्योंकि क्या लिखा है यहां पर, द रियल रिलीफ, अंडरलाइन दैट लाइन, द रियल रिलीफ इज टू बी फ्री फ्रॉम फियर. द रियल रिलीफ फॉर देम इज टू बी फ्री फ्रॉम फियर. अगेन आई एम सेइंग द सेम थिंग अगेन एंड अगेन. गांधी यहां पर ब्रिटिश नाम या अंग्रेज के खिलाफ खड़े नहीं हुए थे, या कोई भी जब इंडिपेंडेंस इंडिया का चाहता था तो वो उस रूल से चाहता था, वो उस डर से इंडिपेंडेंस चाहता था, वो उस जो हुक्म चलाया जा रहा था उस चीज से इंडिपेंडेंस चाहता था, ना कि सिर्फ अंग्रेज. अंग्रेज के बजाय कोई और भी कंट्री हो सकता था, कोई और नेशनैलिटी का लोग हो सकता था, दैट डिडंट मैटर. क्या मैटर करता है यार कि जो दबाव बनाया गया था इंडियंस के ऊपर, वो फियर से छुटकारा पाना ही रियल रिलीफ है. एंड दैट इज व्हाट गांधी स्टूड फॉर हियर. वो सारे शेयर क्रॉपर्स को या जितने भी इंडियंस थे इंडिपेंडेंट कराना चाहते थे, फियर से अलग कराना चाहते थे, फियर से छुटकारा दिलाना चाहते थे. किस चीज का फियर? ब्रिटिशर्स का फियर, वो हुकुम का फियर, वो मर जाने का फियर, हम लोगों को जेल में डाल दिया जाएगा उस चीज का फियर. एंड अगर आज भी वो फियर जिंदा है, आज भी हम लोग फ्रीली नहीं रह पा रहे हैं, तो सॉरी अ कंट्री इज स्टिल नॉट इंडिपेंडेंट. दैट इज अ पॉइंट टू थिंक. बट बिफोर वी गो इन दैट डायरेक्शन लेट अस जस्ट कंटिन्यू व्हाट इज रिटन हियर. मोस्ट ऑफ द एरेबल लैंड इन चंपारण डिस्ट्रिक्ट वॉज डिवाइडेड इन टू लार्ज estates owned by Englishmen worked by Indian tenants. The chief commercial crop was indigo. पहली बार टाइटल का नाम आया है, मार्क दैट.
The landlords compelled all tenants to plant 3/20 or 15% of their holdings with indigo and surrender the entire indigo harvest as rent. This was done by long-term contract. Now you need to understand, yahan par kya baat ho raha hai. यहाँ पर इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन जो वो क्वेश्चन आता है बोर्ड्स में व्हाट इज इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन उसको यहाँ पर बताया गया है. वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, जितना भी एरेबल एरेबल एज इन जितना भी कल्टीवेट किया जा सकता है लैंड, वो सारा लैंड इन चंपारण डिस्ट्रिक्ट जो थे वो डिवाइड किया गया था लार्ज एस्टेट्स में, एस्टेट्स अगेन लार्ज पोर्शंस में. जितना भी लैंड था जिसको कल्टीवेट किया जा सकता है, जिसपे कल्टीवेट किया जा सकता है, उसको एस्टेट स्मॉल पोर्शंस में या लार्ज पोर्शंस में डिवाइड कर दिया गया था. ठीक है, यहां तक समझ आया. किस ओन्ड बाय इंग्लिश मैन एंड वर्क्ड बाय इंडियन टेनेंट्स. नाउ नेक्स्ट पार्ट ऑफ द लाइन में आओ. ये जो लैंड था बड़ा बड़ा चंपारण में जिसको पोर्शन में डिवाइड कर दिया गया था, वो कौन ओन करता था? इंग्लिश मैन, जो इंग्लिश पीपल थे वो लोग ओन करते थे. और काम कौन करता था ये सारे लैंड पे? इंडियन टेनेंट्स. टेनेंट्स जो काइंड ऑफ तुम किसी के अंडर रह के काम कर रहे हो, फिर तुमको सैलरी दिया जा रहा है या तुमको पैसा दिया जा रहा है, ठीक है, इस काम के लिए टेनेंट्स. तो जो वहां पर लेबरर्स थे वो इंडियन थे. तो काम जो फील्ड में करते थे वो इंडियंस थे, और जिनका वो लैंड हुआ करता था वो किसका था? ब्रिटिशर्स, इंग्लिशमैन का. यहां तक समझ आया? ओके, द चीफ कमर्शियल क्रॉप वॉज इंडिगो. इंडिगो टाइटल का नाम है चैप्टर का, एंड वो पहली बार यहां आया है. तो इंडिगो क्या होता है? Now when you hear the word indigo, now this is the reason why I did not discuss the title of the chapter with you all, because I was waiting for this. जब हम लोग इंडिगो पढ़ते हैं, इंडिगो नाम, तो हम लोग के जहन में आता है कलर, कलर इंडिगो जो ब्लू कलर का होता है. आई हैव ऑल्सो गिवन द कलर इंडिगो हियर सो दैट यू कैन सी. तो वो कलर आता है, बट इंडिगो इज ऑल्सो द नेम ऑफ अ क्रॉप, एंड वो कल्टिवेट किया जाता है सो दैट लोग वो फिर यूज कर सके उसको फर्दर ऑन. ठीक है, दैट इज इंडिगो. तो वो यहां पर कमर्शियल क्रॉप था इंडिगो, मतलब इंडिगो को ग्रो किया जाता था एंड फिर उस क्रॉप को बाहर दूसरे कंट्रीज में या दूसरी जगह पे बेचा जाता था पैसा कमाने के लिए. इंग्लिश पीपल यूज टू डू दैट. और काम कौन कर रहा था? इंडियन टेनेंट्स लोग. कमर्शियल अगेन जो कमर्शियल पर्पज में यूज होता है, जो ट्रेड बिजनेस में यूज होता है, वो होता है कमर्शियल. तो इंडिगो कमर्शियल क्रॉप था. The landlords compelled, forced all the tenants to plant 3/20 or 15% of their holdings with indigo and surrender the entire harvest as their rent. Okay, now understand. For example, एक land है, ठीक है, imagine करो एक land है, ठीक है, उसका 15% में हम बोलेंगे कि ये 15% में तुम सिर्फ indigo grow करोगे और जितना भी इंडिगो ग्रो होगा उसको एज अ रेंट दे दोगे हमको. मतलब तुम अगर हम ये पूरा लैंड दिए हैं तुमको काम करने के लिए, हम ओनर है उस लैंड के, तो हमको कुछ ना कुछ तो पैसा मिलना चाहिए. पर क्योंकि तुम्हारे पास पैसा नहीं है और तुम क्रॉप्स ग्रो करके ही पैसा नहीं कमा पा रहे हो उस लैंड का रेंट देने के लिए, तो तुम एक काम करना, अपने लैंड का 15% तुम अलग कर दो, उसमें सिर्फ इंडिगो ग्रो करो और वो सारा इंडिगो हमको दे देना, वो रेंट बन जाएगा तुम्हारा. दिस इज नोन एज इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन, जहां पर ऑल द टेनेंट्स, इंडियन टेनेंट्स, वर फोर्स टू ग्रो इंडिगो ऑन 15% ऑफ देयर लैंड्स व्हिच वर ओन्ड बाय इंग्लिश मैन, एंड दे हैड टू गिव द हार्वेस्ट. हार्वेस्ट जो भी वो फल के फूल के जो निकलता है फाइनली, वो उन लोग को एज अ रेंट देना पड़ता सामने लैंडलॉर्ड्स को, इंग्लिश लैंडलॉर्ड्स को. ठीक है, दिस इज नोन एज इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन. व्हेन आई गिव द समरी आई एक्सप्लेन इट इन डिटेल सो यू डोंट हैव एनी प्रॉब्लम. अंडरस्टैंड अगेन, एक लैंड है ऑलराइट, उस लैंड का फॉर एग्जाम्पल तुम स्क्रीन देख रहे हो. ओके, नाउ स्क्रीन का 15%, मान लो ये स्क्रीन एंटायर स्क्रीन लैंड है और उसको ओन कर रहे हैं हम. फॉर एग्जाम्पल हम इंग्लिश लैंडलॉर्ड है, हम ओन कर रहे हैं. यू पीपल आर इंडियन टेनेंट्स, फॉर एग्जाम्पल, डोंट टेक इट पर्सनली. ओके,
सो यू पीपल आर इंडियन टेनेंट्स, अब हम बोलेंगे कि ये जो स्क्रीन है इसका 15% जितना भी होगा उसको अलग कर दो, उसमें सिर्फ इंडिगो ग्रो करो, और जितना भी इंडिगो ग्रो होगा वो सारा हमको आएगा, वो 15% में जितना भी इंडिगो ग्रो होगा, इंडिगो ही ग्रो करना है, और जितना भी इंडिगो ग्रो होगा वो सब किसको मिलेगा, हमको, इंग्लिशमैन को मिलेगा, एंड वो ही तुम्हारा रेंट होगा। मतलब तुमको रेंट अलग से नहीं देना है, तुम ये 15% में इंडिगो ग्रो करो और वो सारा इंडिगो हमको दो, वो तुम्हारा रेंट हुआ और हमको मेरा इंडिगो मिल जाएगा जिसको हम बेचेंगे एंड पैसा कमाएंगे। एंड ये लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट में होता था, ठीक है। तो ये सिचुएशन के बारे में राजकुमार शुक्ला कंप्लेन किसको करने गया था, गांधी को, सो दैट गांधी आए और उन लोग को इस सिचुएशन से छुटकारा दिला पाए। क्यों छुटकारा दिला पाए, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि इंडियन टेनेंट्स को 15% में कुछ और ग्रो करना हो, या उनको वो नहीं ग्रो करना हो जो वो लोग बोल रहे हैं, और इंडिगो का सीजन नहीं हो, या बहुत सारा चीज हो सकता है, बट उन लोगों को फोर्स किया जाता था कि नहीं, ये 15% में इंडिगो ही ग्रो होगा। अंडरस्टूड, दिस इज इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन एंड दिस इज वॉट राजकुमार शुक्ला इज अगेंस्ट, एंड ही हैज गॉन टू गांधी टू सीक हिज हेल्प सो दैट गांधी आएंगे और इन लोग को ये सारा सिचुएशन, ये कॉन्ट्रैक्ट से छुटकारा दिलाएंगे। Understood? What is the main theme of this entire chapter? Okay. Now in next class I'll discuss कि आगे क्या होता है, गांधी कैसे क्या इनिशिएटिव लेते हैं, किस तरह से क्या होता है, जिस वजह से इन लोगों को छुटकारा फाइनली मिलता है। ओके, नाउ बिकॉज आई नीडेड टू एक्सप्लेन द इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन, आई टुक अ लॉट ऑफ टाइम इन दैट। वंस यू आर क्लियर विद दैट, एवरीथिंग एल्स विल बी सिंपल एंड यू विल फाइंड इट वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। ओके, सो वील मीट अगेन ऑन आई थिंक सैटरडे। बिफोर यू एंड दिस वीडियो एंड बिफोर यू जस्ट क्लिक ऑन दैट क्लोज बटन और जस्ट क्लोज द यूट्यूब फाइनली, आई जस्ट वॉन्ट टू इन्फॉर्म यू ऑल एंड अनाउंस दिस दैट चैनल हैज टेकन अप एन इनिशिएटिव नोन एज 3-in-1। दोज हु आर नॉट इन्फॉर्म्ड अबाउट दिस, दिस इज एन इनिशिएटिव विच विल हेल्प ईच एंड एवरी व्यूअर, स्पेशली द स्टूडेंट्स, to learn a lot of words, their meanings, and how three words, I have taken up three words, and how those three words could have a similar meaning, yet they are a little bit different from each other, could be used in different situation as well, but have a similar meaning in general. So the base meaning is same. So that is also there. I have also given the link in the description box, which is just down there. You just click on the title and it'll just drop down. And you just need to click on the link which is given. I hope you all have been understanding the chapter properly. Go through the lectures once again. If you are facing any kind of problem, the comment section is available. Email ID is there. You can ask whatever doubt you have. We'll meet again on Saturday and we'll continue with the chapter. So thank you so much.